Hello, in this video we are going to learn how to format a table and about the page layout tab. So in earlier video we saw how to format a particular table. So it depends on how you are presenting and what you are presenting in the table. Different tables will require different types of formatting. The basic formatting which you can use is, we can obviously, first of all, always the text should be left aligned and your numbers should be right aligned. So this is the text. I'm making it left aligned. I'm changing the column headings to bold, making it is Arial 9 already. Okay, changing the color to maybe dark blue. Also, I can add a border to it. I can add a bottom border. I can add a thick bottom border to it. So see how I formatted my table. Ekdam basic hai. And it will depend कि हम लोग कौन सा table को format करें. जैसे हम लोग जब PL बनाएंगे, balance sheet बनाएंगे, तो सब table का अलग अलग way होता है formatting का. So this is the basic format which you can use. Otherwise, which I use in my general classes, I use all the borders and I remove the grid lines. You can remove the grid lines if you want to. If you don't want to, it's fine. Next, which we are going to see is about the page layout tab. Now the page layout tabs holds all the options that allow you to arrange your document pages just the way you want them to prepare your workbook from printing or PDF export. So the way you want your workbook to be printed out, or maybe you want to change your workbook into a PDF format, the way you want the PDF to look or the printed worksheet to look, that we can do using the पेज लेआउट टैब. बेसिकली पेज लेआउट टैब से क्या होता है, हम लोग पूरे वर्कबुक या वर्कशीट को फॉर्मेट कर सकते हैं एक बार में. सो वेरियस ग्रुप्स विच यू कैन सी इन द पेज लेआउट टैब आर, दिस इज द पेज लेआउट टैब एंड दीज आर द डिफरेंट ग्रुप्स ओवर हियर. आई वुड सजेस्ट यू टू कॉपी डाउन ऑल द थिंग्स विच आर रिटन इन माई स्लाइड्स सो दैट इट्स बेटर फॉर योर फ्यूचर यूज़. नाउ वील गो फॉर द थीम्स ग्रुप. Themes group contains the overall design of the entire document. So basically you can see this consists of the overall design. This consists of the colors. You can change the colors. Just see while I'm changing the colors what is happening to the entire worksheet. The color scale is changing. The color scale is changing as I'm changing. You can create new themes, new theme colors. You can select it from here, custom formatting all the colors. Then you can change the fonts directly. You can give effects to the particular cells. You can change the theme directly from this particular option. I'll just show you one particular theme. All the when you change the theme from this particular option, not only your colors but also your fonts and your particular layout, everything gets changed. So it depends which particular way you want your worksheet to be presented to your client, to whomever you want to present your worksheet. So these are the themes group which applies to the entire worksheet, not only to a particular selected cells but to the entire worksheet. Next we have the page setup group. This is when you want to print the worksheet. So this is used basically when you want to print your worksheet. What are the options in it? Pehla kya hai? Pehla is margins, page margin for printing your worksheet. Jab aap apne worksheet ko print karte ho, तो वो A4 साइड में जब प्रिंट होता है आपका वर्कशीट, तो उसमें मार्जिन्स होते हैं. नाउ यू कैन सेट द मार्जिन्स नॉर्मल वाइड, इट विल डिपेंड आपको कैसे अपने मार्जिन को सेट करना है एंड कैसे आपको अपना प्रिंट करना है डॉक्यूमेंट को. ओरिएंटेशन, पोर्ट्रेट मोड और लैंडस्केप मोड, आपको कैसे प्रिंट करना है. आपको पोर्ट्रेट मोड में चाहिए. पोर्ट्रेट इज बेसिकली स्टैंडिंग एंड लैंडस्केप यू कैन से बेसिकली स्लीपिंग. This is vertical and this is horizontal. So आपको जैसे print करना है tall या wide, according to that you can print your worksheet. Basically आपके worksheet में आपके जो printed page, आपका जो printed page है
उसमें कैसे आपका वर्कशीट प्रिंट होके आएगा वो इस पे डिपेंड करेगा। साइज़ हो गया आपका पेपर साइज़ विच इज़ बाय डिफ़ॉल्ट 8.5 एंड क्रॉस 11 इंचेस, तो ये आपका पेपर साइज़ है बाय डिफ़ॉल्ट। प्रिंट एरिया ओनली अ पोर्शन ऑफ वर्कशीट टू प्रिंट। नाउ साइज़ यू कैन चेंज इट टू ए फोर साइज़ और द लेटर साइज़ इफ़ यू वॉन्ट टू। नाउ द प्रिंट एरिया इज़ कौन सा आपको एरिया प्रिंट करना है। इफ़ आई सिलेक्ट लेट्स से सपोज लेट्स से सपोज आपको प्रिंट करना है खाली एक पर्टिकुलर रीजन, तो उसको आप खाली सिलेक्ट करोगे, उसको आप खाली सिलेक्ट करोगे एंड आप प्रिंट एरिया में सिंपली क्लिक करोगे सेंट प्रिंट सेट प्रिंट एरिया एंड ये आपका एक प्रिंट एरिया यहाँ पे सेट हो जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट। तो ये पूरा आपका, अब आप इसको सिंपली जैसे मैंने फर्स्ट क्लास में बताया था जो हम लोग प्रिंट ऑप्शंस सीख रहे थे, तो सिंपली आप लोग फाइल ऑप्शन में जाके इसको प्रिंट कर सकते हो या एक शॉर्टकट होता है कंट्रोल पी, कंट्रोल पी से डायरेक्टली यू कैन प्रिंट द वर्कशीट यू वॉन्ट टू। देखो जो मैंने सिलेक्ट किया था वो यहाँ पे आ गया, अब अकॉर्डिंगली आप उसको प्रिंट कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट इज़ योर बैकग्राउंड ऑप्शन। ब्रेक्स इज़ बेसिकली आपके वर्कशीट में आपको कहाँ ब्रेक्स देना है, पेज ब्रेक कहाँ देना है, एक बार इसको हम लोग करके देखते हैं। इसमें बेसिकली क्या होता है, अब हम लोग जब एक बार कंट्रोल पी प्रेस करें फॉर ओपनिंग द प्रिंट सेक्शन, आपका पेज ब्रेक कहाँ हो रहा है, देखो आपका फर्स्ट पेज ब्रेक आया फॉर्मेटिंग के बाद, नेक्स्ट आपका पेज ब्रेक यहाँ था। सो बेसिकली डिफरेंट पेजेस में आप कैसे जाओगे वो आपका यहाँ पे शो करेगा, जैसे कि दिस पर्टिकुलर रीजन विल कम इन द फर्स्ट पेज, देन दिस पर्टिकुलर रीजन विल कम इन योर नेक्स्ट पेज, देन दिस रीजन विल कम इन योर थर्ड पेज एंड दिस रीजन विल कम इन योर फोर्थ पेज। तो आपको कैसे अपने ब्रेक्स को असाइन करना है, दिस विल बी डन थ्रू दिस पेज ब्रेक्स साइन। नेक्स्ट इज योर बैकग्राउंड। कोई भी एक पर्टिकुलर बैकग्राउंड आपको इंसर्ट करना है, सपोज मैं यहाँ पे आपको इंसर्ट करके दिखाती हूँ। हम जाते हैं डाउनलोड्स में एंड लेट्स से सपोज दिस इज़ व्हाट आई वांट टू इंसर्ट ओवर हियर। देखो पूरे मेरे वर्कशीट में, पूरे मेरे वर्कशीट में क्या एक इमेज एक्चुएटर्स का लोगो पूरे मेरे वर्कशीट में एज अ बैकग्राउंड ये आ गया। सो यू कैन देन अगेन चेंज द बैकग्राउंड अकॉर्डिंगली, यू कैन चेंज द मे बी आप लोग इसका ट्रांसपेरेंसी डिक्रीज कर सकते हो, इंक्रीज कर सकते हो। सो अगेन इट विल डिपेंड कि आपको कैसा, जनरली वी डोंट यूज़ एनी बैकग्राउंड इन एक्सेल, बट देन इट डिपेंड्स कि आपको किस तरीके से अपने वर्कशीट को प्रेजेंट करना है। प्रिंट टाइटल्स वाला ऑप्शन आप लोग ये लिखते जाना प्लीज़। प्रिंट एरिया वाला ऑप्शन इज द ओनली अ पोर्शन ऑफ वर्कशीट टू प्रिंट। तो बैकग्राउंड हमने देखा, ब्रेक्स हमने देखा, प्रिंट टाइटल्स इट इज़ अ पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स विथ शीट टैब डिस्प्लेड, सर्टन रोज एंड कॉलम्स टू रिपीट ऑन एवरी पेज ऑफ मल्टीपल प्रिंट आउट। सो सपोज यहाँ पे मेरे चार पेज प्रिंट होंगे बिकॉज यू कैन सी द पेज ब्रेक, दिस इज़ द वन, दिस इज़ टू, दिस इज़ थ्री एंड दिस इज़ द फोर शीट। सपोज मुझे कोई एक पर्टिकुलर कंटेंट है जो हर एक शीट में चाहिए, जो हर एक शीट में चाहिए जब मैं प्रिंट करूँ अपने शीट्स को, तब उसको आई कैन राइट इट ओवर हियर व्हाट आई वांट टू सी, रोज टू रिपीट एट द टॉप, व्हाट आर द रोज यू वांट टू रिपीट एट द टॉप, व्हाट आर द रोज यू वांट टू रिपीट एट द लेफ्ट। सो दीज आर द वेज हाउ यू कैन सिलेक्ट। सपोज यहाँ मैंने किया एक्चुएटर्स, मैंने लिखा ओके ये मैंने लिखा एक्चुएटर्स विच आई वॉन्ट टू रिपीट एट द टॉप। यहाँ देखो पेज ऑर्डर ऑप्शन में क्या है, इट इज़ गोइंग दिस वे। पहले ये वाला चीज़ पोर्शन प्रिंट होगा ऑन द फर्स्ट शीट, यानी कि पहला ये वाला जो हमारा सेक्शन है ये प्रिंट होगा ऑन द फर्स्ट शीट, नेक्स्ट ये प्रिंट होगा ऑन द सेकेंड शीट, नेक्स्ट ये प्रिंट होगा ऑन द थर्ड शीट एंड फोर्थ शीट। आई कैन चेंज इट अराउंड, इसके बाद क्या होगा, ये पहले प्रिंट होगा ऑन द फर्स्ट शीट, सेकेंड शीट, थर्ड शीट एंड फोर्थ शीट एंड सो ऑन।
तो इट डिपेंड्स कि आपको कैसे पेज ऑर्डर में उसको चेंज करना है। एक बार हम लोग प्रिंट प्रिव्यू करके देखते हैं। प्रिंट प्रिव्यू जब हम लोग करके देखेंगे, ऑब्वियसली एक्चुएटर्स यू कांट सेट, आई हैव टू सिलेक्ट द सेल्स विच आई वॉन्ट टू। तो अगर हम ये पर्टिकुलर सेल सिलेक्ट या फिर इसको सिलेक्ट करें, इसको सिलेक्ट करें, कोई एक पर्टिकुलर रो आपको सिलेक्ट करना है जो आपको हमेशा चाहिए कि आपकी शीट के ऊपर में रहे। एक बार प्रिंट प्रिव्यू करके देखते हैं हम। तो देखो हमेशा हर शीट में ये फीचर्स टू लिखा हुआ आएगा। वेन यू गो अक्रॉस देखो फीचर्स एंड फीचर्स। सो दिस इज़ हाउ यू कैन चेंज और फॉर्मेट द पर्टिकुलर एरिया। बेसिकली क्या हुआ, ये पूरा जो रो था यहाँ तक का, ये आपका कांस्टेंट रहेगा आपकी शीट के ऊपर। एंड शीट आपका कैसे प्रिंट हो रहा है, पहले ये वाला, फिर ये वाला पोर्शन, फिर ये वाला पोर्शन एंड ये वाला। इट विल डिपेंड आपने पेज ब्रेक कैसे दिया है एंड आपको कैसे प्रिंट करना है। अगेन इट विल डिपेंड ऑन योर यूज। नेक्स्ट ग्रुप, इसको प्लीज कॉपी कर लेना अच्छे से बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट वी हैव स्केल टू फिट ग्रुप। दिस फोर्सेज योर प्रिंट आउट टू फिट ऑन अ सर्टन नंबर ऑफ पेजेस बाय डिक्रीजिंग द साइज। नाउ सपोज मुझे एक पर्टिकुलर रेंज ऑफ सेल्स को ही प्रिंट करना है एंड एक ही पेज में प्रिंट करना है, तो ये वाला ऑप्शन काम आएगा। स्केल टू फिट, आपको अपने विथ को चेंज कर सकते हो, अपने विथ को चेंज कर सकते हो बाय चेंजिंग कि आपको एक पेज में ही चाहिए सारा चीज़। तो देखो क्या हुआ, अब ये पूरा एक पेज में ही प्रिंट होगा, चेंजिंग टू थ्री पेजेस। तो देखो ये अब पूरा आपका थ्री पेजेस में प्रिंट होगा। हाइट आप चेंज कर सकते हो, कितने पेजेस में जाना चाहिए हाइट एक पेज, इसको भी हम एक पेज में कर देते हैं। एंड जब हम लोग प्रिंट टाइटल में प्रिंट प्रिव्यू देखेंगे तो देखो सब कुछ एक ही पेज में प्रिंट हो रहा है, सब कुछ एक ही पेज में प्रिंट हो रहा है। वाई, बिकॉज आई हैव चेंज द विथ। विथ मतलब कि ये मेरा विथ हुआ एंड ये मेरा हाइट हुआ। आई वॉन्ट द इंटायर विथ टू बी प्रिंटेड इन वन पर्टिकुलर शीट एंड इंटायर हाइट टू बी प्रिंटेड इन वन पर्टिकुलर शीट। तो ये हमारा ऑब्वियसली जो कॉलम हेडिंग था, जो हमारा रो हेडिंग था, जो हमेशा कॉन्स्टेंट रहेगा। एंड साथ में ये हमारा पूरा टेबल, ये हमारा पूरा एरिया जो हमने सिलेक्ट किया था अपने प्रिंट एरिया सिलेक्शन में, ये हमने पूरा स्पेसिफिक रीजन बताया था जो हमें प्रिंट में चाहिए। तो ये पूरा खाली एक पेज में आपका प्रिंट हो जाएगा। सो इट विल अगेन डिपेंड, अगर आपको इसको दो पेजेस में प्रिंट करना है तो फर्स्ट पेज में ये प्रिंट होगा, सेकंड पेज में ये प्रिंट होगा। सो इट विल डिपेंड आपको कैसे अपने विथ को, अपने हाइट को कितने पेजेस में प्रिंट करना है। नेक्स्ट इज योर शीट ऑप्शंस ग्रुप। हियर वी सी व्यू एंड प्रिंट ऑप्शंस फॉर ग्रिड लाइंस, दैट इज द सेल्स एंड हेडिंग्स, दैट इज द रो एंड कॉलम हेडिंग। बेसिकली इसमें हम क्या बोल रहे हैं, दिस इज द ग्रिड लाइन्स एंड हेडिंग्स ऑप्शन। आपको अपनी शीट में चाहिए कि नहीं, आपको हेडिंग्स प्रिंट करवाने हैं या नहीं, हेडिंग्स यानी कि ए बी सी डी और ये सब जो है आपको प्रिंट करवाने हैं कि नहीं, दिस यू वॉन्ट टू प्रिंट और नॉट। अगर आप इस पर क्लिक कर दो प्रिंट पे, व्यू का ऑप्शन है कि आप में यहाँ पे एक्सेल शीट में आपके वर्कशीट में दिखाया जाए कि नहीं। जस्ट व्हेन आई अनटिक द ऑप्शन तो देखो ऑल द कॉलम हेडिंग्स एंड रो हेडिंग्स आर गॉन। ग्रिड लाइन्स को हम ला सकते हैं, हटा सकते हैं डिपेंडिंग ऑन योर सूटेबिलिटी। प्रिंट पे क्लिक किया मैंने सपोज, एंड एक बार हम कंट्रोल पी करके देखते हैं क्या होता है। सी, आपके कॉलम हेडिंग्स भी आ रहे हैं, रो हेडिंग्स भी आ रहे हैं एंड आपका ग्रिड लाइन्स भी प्रिंट हो रहे हैं। सो एवरीथिंग इज गेटिंग प्रिंटेड। सो इट विल डिपेंड, अगर आप इसको वापस अनटिक कर दो, इसको वापस अनटिक कर दो एंड अब कंट्रोल पी इज़ फॉर प्रिंटिंग, कंट्रोल पी करो तो देखो अब आपका कॉलम हेडिंग्स रो हेडिंग्स सब चला गया, आपके ग्रिड लाइंस चले गए। सो दिस इज हाउ यू कैन यूज़ द शीट ऑप्शंस ग्रुप। नेक्स्ट इज द अरेंज ग्रुप। इन दिस ऑप्शंस यूज्ड व्हेन एनी ऑब्जेक्ट लाइक इमेज इंसर्टेड। तो ये बहुत ही ज़्यादा रेयरली यूज़ होता है, जनरली लाइक
हम लोग ये कब यूज़ करते हैं, सपोज मैंने कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे, सपोज ये मैंने पेस्ट किया अपना एक्चुएटर्स का लोगो, इसको आपको चेंज करना है, आपको रोटेट करना है किस वे से, आपको अलाइन इस अलाइनमेंट्स इसके चेंज करने हैं, आपको बैकवर्ड फॉरवर्ड भेजना है अपने इस पर्टिकुलर सेल, अपने इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को. सो दीज ऑल कैन बी डन फ्रॉम द अरेंज ग्रुप. सो दिस इज़ हाउ यू यूज़ पेज लेआउट टैब. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू अंडरस्टैंड एवरी फीचर ऑफ इट, क्योंकि ये बहुत कम यूज़ करते हैं एंड यू मे नॉट एक्सपेक्ट कि ये आपसे कभी पूछा जाए या फिर यू नो कि आपको कभी यूज़ आए उतना ज़्यादा. बट देन यू शुड नो एवरी फीचर ऑफ इट. काफ़ी अच्छे से मैंने बताया कि कैसे हम हर एक फीचर को यहाँ पर यूज़ करते हैं. प्रिंट, ये आपको शीट ऑप्शंस, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको ग्रिड लाइंस और हेडिंग्स प्रिंट करने हैं या नहीं, आपको कितनी शीट में प्रिंट करने हैं अपने पूरे सिलेक्टेड रीजन को. सो दिस पेज लेआउट टैब इज़ बेसिकली वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टैब्स विच इज़ रेयरली यूज्ड. बट देन ऑब्वियसली पीपल एक्सपेक्ट दैट यू शुड नो दिस पर्टिकुलर टैब एंड द ऑप्शंस विच इट कंटेन्स. थैंक यू.